Hello students, I'm Vartika and I'm back again with a new lecture. How are you all? I hope all of you are fine and enjoying your learning at home. So let's start today's lecture. Today's lecture is for class 5. Subject is English Literature. Chapter 4. The Making of Mahatma. This is our lecture number 8. So let's start with the lecture. In beginning of every lecture, I give you introduction of the chapter. So let's start with the introduction. This chapter is all about Mahatma Gandhi, about his childhood memories. ये पूरा chapter, पूरा lesson जो है महात्मा गांधी जी के बारे में है और उनकी childhood means बचपन की memories, यादों के बारे में है. He has shared few incidents from his life. One is from his school days and one more is about his reading habits. So let's read the chapter and know more about him. He has shared a few incidents. उन्होंने अपनी जिंदगी की कुछ incidents यानी कि घटनाओं के बारे में इसमें बताया है, जिसमें से one is from his school days, एक उनके स्कूल के दिनों से है, and one is about his reading habits, और एक उनकी पढ़ाई लिखाई से related आदतों से है. So let's read the chapter and know more about him. Chapter 4, The Making of Mahatma. Now, the whole chapter, Bapuji, Mahatma Gandhi ji is speaking. Ye pura chapter Mahatma Gandhi ji ne bataya hai. To unhone har jagah apne aap ko I likha hai. I was 7 when left Rajkot. When left Porbandar for Rajkot, I was 7, मतलब वो 7 साल के थे या मैं 7 साल का था जब मैंने पोरबंदर छोड़ दिया राजकोट जाने के लिए. I could have been a mediocre student. Mediocre means average. वो पढ़ाई लिखाई में एक कैसे बच्चे थे? Average बच्चे थे. I don't remember even having ever told a lie to my school teacher or my classmates. उन्हें याद नहीं है या मुझे याद नहीं है कि मैंने कभी भी अपने स्कूल के टीचर्स को या किसी भी अध्यापक अध्यापिका को या कभी भी अपने क्लासमेट्स को कभी भी झूठ बोला हो. I used to be very shy and avoided all company. My books, I used to be very shy and avoided all company. वो बहुत ही shy, मतलब कि शर्मीले थे, and avoided all company. और हर तरीके की company संगत को avoid करते थे. My books were my sole companions. उनकी जो किताबें थी या मेरी जो किताबें थी वो ही मेरी साथी थी. There is an incident which occurred during examination of my first year at high school. अब मैं तुम्हें एक incident बताता हूँ, एक वाक्य या एक घटना बताता हूँ जो कब हुआ, जब मैं अपने first year के examination दे रहा था. Mr. Giles, देखिए यहाँ पे मैंने Mr. Giles की फोटो भी लगाई है जो आपकी ही बुक में से ली है. It is a picture from your book. It is a picture of Mr. Giles. Mr. Giles, the education inspector, had come on a visit for inspection. He had set us 5 words for spelling test. तो इसमें महात्मा गांधी जी बता रहे हैं कि उनकी एक घटना जिसमें वो अपने स्कूल के हाई स्कूल के फर्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन में थे. Mr. Giles, जो कि एजुकेशन इंस्पेक्टर थे,
had come on a visit for inspection. और वो आए थे किस पे? इंस्पेक्शन पे. He had set us 5 words for spelling test. और उन्होंने बच्चों को क्या दिया था? स्पेलिंग टेस्ट दिया था. One of the word was cattle. और जिसमें से एक शब्द क्या था? कैटल. I had misspelt the word. Misspelt means उन्होंने स्पेलिंग गलत कर दी. The teacher tried to help me with the point of his boot, but I would not be prompted. टीचर ने कोशिश की कि उनकी मदद कर दें. कैसे? With the point of his boot, अपने बूट को खटका कर. But I would not be prompted. लेकिन इससे वो प्रॉम्प्ट नहीं हुए. इससे उन्होंने मदद के लिए इधर उधर नहीं देखा. He wanted me to copy the spelling from my neighbor's slate. वो चाहते थे कि मैं अपने पड़ोस वाले बच्चे की या मैं अपने सहपाठी की कॉपी से वो स्पेलिंग की स्लेट से वो स्पेलिंग कॉपी कर लूं. All the boys except myself were found to have spelt every word correctly. सिर्फ मुझे छोड़कर सभी छात्रों ने, सभी लड़कों ने वो वर्ड करेक्टली यानी कि बिल्कुल ठीक लिखा था. Only I had been stupid. सिर्फ मैं ही एक बेवकूफ था. I could never learn the art of copying. मैंने कभी भी कॉपी करने की यानी कि नकल करने की आर्ट नहीं सीखी. वैसे भी बच्चों, कॉपी करना, नकल करना एक बहुत बुरी बात है और हमें इसे ना ही करना चाहिए, ना ही सीख करने की कोशिश करनी चाहिए, ना ही इसे सीखना चाहिए. सो महात्मा गांधी जी भी अपने बारे में बोल रहे हैं या लिख रहे हैं कि मैं बहुत ही बेवकूफ था, स्टूपिड था कि मैंने ये आर्ट ऑफ कॉपिंग मतलब नकल करने की आर्ट कभी नहीं सीखी, नकल करने की कला कभी नहीं सीखी. वन मोर इंसिडेंट आई वुड लाइक टू शेयर इज दैट एज अ रूल आई डिस्टेस्ट मतलब डिसलाइक मीन्स डिसलाइक डिस्टेस्ट मीन्स डिसलाइक. वन मोर इंसिडेंट आई वुड लाइक टू शेयर इज दैट एज अ रूल आई डिस्टेस्ट फॉर माई रीडिंग बियॉन्ड माई स्कूल्स लेसन. और इसमें महात्मा गांधी जी एक और इंसिडेंट, एक और घटना बता रहे हैं अपने जीवन की कि उन्हें डिस्टेस्ट था मतलब डिसलाइक था कि वो लाइक नहीं करते थे कोई भी और किताब पढ़ना. फॉर माई रीडिंग्स बियॉन्ड माई स्कूल लेसन्स अपने स्कूल के लेसन्स को छोड़कर, अपनी किताबों को छोड़कर वो कुछ भी और पढ़ना लाइक नहीं करते थे यानी कि पसंद नहीं करते थे. बट समहाउ लेकिन फिर भी माई आईज फेल ऑन अ बुक परचेज्ड बाय माई फादर. उनकी आंखें एक दिन एक किताब पर चली गई जो उनके पिताजी ने खरीदी थी और किताब का क्या नाम था? श्रवण पितृभक्ति नाटक. क्या नाम था किताब का? श्रवण पितृभक्ति नाटक. अ प्ले अबाउट श्रवण्स डिवोशन टू हिज पेरेंट्स. और वो क्या था? एक नाटक था श्रवण कुमार जी के जीवन के ऊपर और उनके डिवोशन के ऊपर. और वो डिवोशन किसके लिए था? वो भक्ति भाव किसके लिए था? अपने पेरेंट्स के लिए, अपने माता पिता के लिए. आई रेड इट विद इंटेंस इंटरेस्ट. मैंने उसे इंटेंस यानी कि बहुत ही गहरी इंटरेस्ट के साथ पढ़ा. द बुक हैड अ पिक्चर ऑफ श्रवण कैरिंग मीन्स बाय मीन्स ऑफ स्लिंग्स फिटेड. लुक एट द पिक्चर. इसमें श्रवण कुमार जी अपने माता पिता को ले जा रहे हैं. कैसे? एक छड़ी के ऊपर, एक डंडे के ऊपर उनको टोकरों में बिठा करके टांगा गया है. सो द बुक हैड अ पिक्चर ऑफ श्रवण कैरिंग बाय मीन्स ऑफ स्लिंग्स फिटेड टू हिज शोल्डर्स हिज ब्लाइंड पेरेंट्स ऑन अ पिलग्रिमेज. और वो अपने माता पिता को कहां ले जा रहे हैं? एक पिलग्रिमेज मीन्स अ होली विजिट, एक तीर्थ यात्रा पर. द बुक एंड द पिक्चर लेफ्ट एन इनडेलिबल इम्प्रेशन ऑन माई माइंड. उसने, किताब ने और उस पिक्चर ने मेरे
दिमाग पर एक इंडेलिबल यानी कि एक अमिट छाप छोड़ी। वन मोर इंसिडेंट वॉज कनेक्टेड विद अनदर प्ले, दिस प्ले हरिश्चंद्र कैप्चर्ड माई हार्ट। और उनको फिर एक और प्ले उन्होंने पढ़ा, जो प्ले था किसके बारे में, हरिश्चंद्र के बारे में। आई कुड नेवर बीन टायर्ड ऑफ सीइंग इट, और मैं इसको देखने से कभी भी नहीं थकता था। वाई शुड ऑल नॉट बी ट्रूथफुल लाइक हरिश्चंद्र, क्यों सभी लोग हरिश्चंद्र के तरह ट्रूथफुल यानी कि सच्चे नहीं हो जाते। वॉज द क्वेश्चन आई आस्क्ड डे एंड नाइट टू माई सेल्फ, ये एक क्वेश्चन था जिसे मैं दिन और रात अपने आप से पूछता था। माई कॉमन सेंस टेल्स मी टूडे दैट, और मेरी कॉमन सेंस मुझे बताती है हरिश्चंद्र एंड श्रवण आर लिविंग इन रियलिटीज फॉर मी, कि हरिश्चंद्र जी, देखो हरिश्चंद्र जी की पिक्चर भी यहाँ है, वन पिक्चर विच इज गिव टेकन फ्रॉम योर बुक। माई कॉमन सेंस टेल्स मी टूडे दैट हरिश्चंद्र एंड श्रवण आर लिविंग इन रियलिटीज फॉर मी, कि हरिश्चंद्र जी और श्रवण कुमार जी मेरे लिए रियलिटी में, सच्चाई में ही रहते हैं। ओके, नाउ वी विल डू द डिफिकल्ट वर्ड्स और द न्यू वर्ड्स विच वी हैव लर्नड ड्यूरिंग द चैप्टर। वाइल रीडिंग द चैप्टर वी हैव लर्नड फ्यू वर्ड्स विच वर रिटन विद रेड कलर। नाउ लुक एट द मीनिंग, मीडियोकर एवरेज मतलब औसत, ना ही ज्यादा अच्छा ना ही ज्यादा बुरा। डिस्टेस्ट मीन्स डिसलाइक, किसी चीज को पसंद ना करना। इंटेंस स्ट्रोंग फीलिंग, पिलग्रिमेज अ होली जर्नी एक तीर्थ यात्रा। इनडेलिबल दैट विच कैन नॉट बी वाइप्ड आउट, कोई ऐसी चीज जिसे जल्दी से भुलाया ना जा सके। चिल्ड्रन एज यू ऑल नो एट द एंड ऑफ एवरी चैप्टर आई गिव यू होमवर्क, सो इन दिस लेक्चर ऑल्सो आई एम गोइंग टू गिव यू द होमवर्क। यू कैन ईजिली डू द होमवर्क आफ्टर लिसनिंग टू द वीडियो, आफ्टर वॉचिंग टू द लेक्चर। सो लेट्स स्टार्ट, फिल दीज ब्लैंक्स विद द क्लूज गिवन इन द चैप्टर। फर्स्ट, गांधी जीज एज वेन ही रीच्ड राजकोट, जब गांधी जी राजकोट पहुंचे उनकी उम्र कितनी थी। नेम ऑफ द एजुकेशन इंस्पेक्टर, एजुकेशन इंस्पेक्टर का नाम क्या था। द वर्ड गांधी जी रोट रोंग, कौन सा शब्द था जो गांधी जी ने गलत लिखा था। समथिंग विच गांधी जी कुड नेवर लर्न द आर्ट ऑफ, और कोई ऐसी चीज बताइए जो गांधी जी ने कभी नहीं सीखी, कौन सी आर्ट थी जो गांधी जी ने कभी नहीं सीखी थी। ओके, एज यू ऑल नो एट द एंड ऑफ एवरी चैप्टर वी डू सोल्यूशन ऑफ प्रीवियस चैप्टर, सो दिस इज अ होमवर्क सोल्यूशन फॉर लेक्चर नंबर 7, एंड लेक्चर 7 वॉज फॉर लेसन नंबर 1 एंड द टॉपिक वॉज सेंटेंसेज। सो लेट्स डू होमवर्क सोल्यूशन फॉर लेक्चर 7। आई होप ऑल ऑफ यू हैव डन द होमवर्क, नाउ बी रेडी टू चेक योर सेंटेंसेज। इन दिस आई गेव यू होमवर्क टू कन्वर्ट द सेंटेंसेज इन टू नेगेटिव। नाउ लेट्स सी हाउ मेनी सेंटेंसेज यू हैव डन करेक्टली। फर्स्ट, द बॉयज विल प्ले फुटबॉल टूडे, आंसर इज द बॉयज विल नोट। आई टोल्ड यू ना दैट यू हैव टू राइट नोट और नो इन बिटवीन हेल्पिंग वर्ब एंड वर्ब, सो वी हैव डन द सेम। द बॉयज विल नोट प्ले फुटबॉल टूडे। वी शैल हेल्प यू टूमोरो, वी शैल नोट हेल्प यू टूमोरो। ही विल गो टू कानपुर टूमोरो, ही विल नोट गो टू कानपुर टूमोरो। यू विल बी गोइंग टू कैलकटा टूमोरो, यू विल नोट बी गोइंग टू कैलकटा टूमोरो। फिफ्थ, ही विल बी गोइंग टू स्कूल, ही विल नोट बी गोइंग टू स्कूल। आर फ्रेंड्स विल बी कमिंग बाय द ट्रेन, आर फ्रेंड्स विल नोट बी कमिंग। नोट बिटवीन वर्ब एंड हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब एंड वर्ब, हेल्पिंग वर्ब इज विल
वर्ब इज कमिंग, तो हमने कहा नोट लगाया विल और बी के बीच में, विल नॉट बी कमिंग बाय द ट्रेन. द बेबी विल बी क्राइंग अगेन, द बेबी विल नॉट बी क्राइंग अगेन. योर एग्जामिनेशन विल हैव फिनिश्ड बाय मंडे, योर एग्जामिनेशन विल नॉट हैव फिनिश्ड बाय मंडे. नाइन्थ सेंटेंस, यू विल हैव ऑलरेडी हर्ड दिस न्यूज, यू विल नॉट हैव हर्ड, यू विल नॉट हैव ऑलरेडी हर्ड दिस न्यूज. यू विल हैव बीन वेस्टिंग योर टाइम, यू विल नॉट हैव बीन वेस्टिंग योर टाइम. आई शैल हैव बीन स्टडिंग फॉर 3 hours टूमोरो, आई शैल नॉट हैव बीन स्टडिंग फॉर 3 hours टूमोरो. द टीचर विल हैव बीन टीचिंग देम फॉर अ वीक, द टीचर विल नॉट हैव बीन टीचिंग देम फॉर अ वीक. I hope all of your answers are correct and you have checked them properly. Now do today's homework which I have assigned you today in lecture number 8. You do enjoy doing your homework and we will meet in our next lecture. Till then, bye students, take care yourself.